क्या आपको बहुत ज़्यादा थकान महसूस होता है? तो अब आपको नहीं होगा, क्योंकि एक ऐसा प्लांट है जिसका लीफ को आप अगर डेली खाओगे तो आपको कभी थकान महसूस नहीं होगा, आपका हेल्थ हमेशा अच्छा रहेगा और आपको खांसी सर्दी ऐसा कुछ नहीं होगा। और वो प्लांट है बोनसाई प्लांट, है ना, जो कि एक छोटा सा ट्री जैसा होता है दिखने में, और उसको आप एक पॉट में लगा सकते हो, गमले में, और वो सुंदर भी दिखता है, जिसके कारण आपका जो पॉट है वो अट्रैक्टिव भी दिखता है और आपको फ़ायदेमंद भी देता है। अगर हमारा वीडियो पसंद आया आपको तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।